क्या आप रोजमर्रा के छोटे कपड़ों को धोने की प्रॉब्लम से परेशान हैं? ये 9 लीटर पोर्टेबल वॉशिंग मशीन आपके लिए एक बेहतरीन गैजेट है। इसका फोल्डेबल डिजाइन, बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी और शानदार परफॉर्मेंस इसे अपार्टमेंट या ट्रैवल के लिए आइडियल बनाता है। आइए इसके कमाल के फीचर्स को विस्तार से समझें। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डायमेंशंस एंड स्मार्ट कंट्रोल इंटरफेस। इस उपकरण का कॉम्पैक्ट डिजाइन इसे बहुत ही खास बनाता है। सटीक डायमेंशंस के साथ ये बहुत कम जगह घेरता है और आसानी से कहीं भी फिट हो जाता है। इसके सामने एक स्मार्ट कंट्रोल पैनल दिया गया है जिससे आप अपनी जरूरत के अनुसार वॉश साइकिल को पूरी तरह कंट्रोल कर सकते हैं। ये छोटे कमरों के लिए एकदम सही है। इजी हैंडलिंग डिजाइन एंड पावरफुल क्लीनिंग मोटर। इस वॉशिंग मशीन के ऊपरी हिस्से में एक मजबूत और सुविधाजनक हैंडल दिया गया है जो इसके मूवमेंट को बहुत आसान बनाता है। अंदर की तरफ एक पावरफुल मोटर और शानदार पल्सेटर मौजूद है जो पानी का तेज बहाव उत्पन्न करता है। ये एफिशिएंसी के साथ कपड़ों की डीप क्लीनिंग सुनिश्चित करता है और बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। एफिशिएंट वॉशिंग परफॉर्मेंस एंड फोल्डेबल स्टोरेज। ये 9 लीटर्स कैपेसिटी वाली मशीन आपके अंडरवियर, बेबी क्लोथ्स और सॉक्स जैसे नाजुक कपड़ों की शानदार वॉशिंग करती है। उपयोग के बाद इसका बेहतरीन फोल्डेबल डिजाइन इसे आसानी से डेस्क या बाथरूम में स्टोर करने की सुविधा देता है। ये स्टोरेज की प्रॉब्लम को पूरी तरह खत्म कर देता है और आपके घर का स्पेस बचाता है। प्रीमियम मटेरियल बिल्ड एंड इजी ड्रेनेज सिस्टम। ये मशीन हाई क्वालिटी पीपी मटेरियल से बनी है जो इसकी ड्यूरेबिलिटी और लंबे समय तक चलने की बेहतरीन सेफ्टी सुनिश्चित करती है। पानी निकालने के लिए इसके नीचे एक सुविधाजनक ड्रेनेज पाइप दिया गया है जिससे गंदा पानी आसानी से बाहर निकल जाता है। ये यूजर को बिना किसी तकलीफ के एक बेहतरीन और आसान वॉशिंग एक्सपीरियंस प्रदान करता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।